हेलो गाइस। नमस्ते। नमस्ते। राधे राधे। जय श्री कृष्णा। राधे राधे। कैसी हो आप लोग? आज मैं आपको सुनाऊंगी एनिमल्स नेम। हाँ, एनिमल्स नेम। ओके, चलो सुना दो फिर आप। L for लायन मीन्स शेर कहाँ है? दिखाओ चित्र में, कहाँ बना है शेर? कहाँ है शेर? दिखाओ। T for टाइगर मीन्स D for डॉग मीन्स E for एलिफेंट मीन्स वेरी गुड। H for हॉर्स मीन्स घोड़ा। M for monkey means C for cat means very good. I for yak means हाँ, बॉडी नेम बाद में पढ़ लेना। एक मीन्स शांत। जेड फॉर नो। सॉरी बोलो जय माता से। सॉरी बोलो जल्दी। सॉरी बोलो। बोलो जय माता। सॉरी। पैर बटोर के बैठो फिर आप। एनिमल्स नेम